हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। मैं विशाल गुप्ता, आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग, जो कि बीकॉम का एक सब्जेक्ट है, उसका चैप्टर राइट शेयर्स एंड बोनस शेयर्स करवाने जा रहा हूं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि राइट शेयर्स या राइट इशू क्या होता है, मीनिंग ऑफ राइट इशू और प्री एम्प्टिव राइट, सब्सिक्वेंट इशू ऑफ शेयर्स बाय एन एग्जिस्टिंग कंपनी टू एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स। माइंड इट, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को जब वो सेम क्लास ऑफ शेयर्स इशू किए जाते हैं, दीज आर नोन एज राइट इशू। सेक्शन 62 क्या कहता है ऑफ द कंपनी एक्ट, दैट वेयर एट एनी टाइम अ कंपनी हैविंग अ शेयर कैपिटल प्रिपेयर्स टू इंक्रीज इट्स सब्सक्राइब्ड कैपिटल बाय द इशू ऑफ फर्दर शेयर्स, देन सच फर्दर कैपिटल shares shall be offered to the persons who on that date are the holders of equity share of the company proportionately to their equity holding on that date subject to following conditions. Pehli condition kya hai? The offer shall be made by notice specifying the number of shares offered and limiting a time not being less than 15 days and not exceeding 30 days from the date of offer, within which the offer, if not accepted, will be deemed to have been declined. ठीक है जी, unless the AOA, Article of Association of the company, otherwise specifies, the offer shall be deemed to include a right exercisable, exercisable by the person concerned to renounce the shares offered to him or any of them in favor of any other person. ठीक है जी, after the expiry of the time specified in the notice referred to above or on receipt of earlier intimation from the person to whom such notice is given, he declines to accept the shares offered, the board may proceed to dispose of such shares offered in such manner as they consider most beneficial to the company. To employees under a scheme of employees stock option subject to special resolution passed by the company and subject to such conditions as may be prescribed. To any person, if it is authorized by a special resolution, whether or not those persons include the persons referred to either for cash or for a consideration other than cash, if the price of shares is determined by the valuation report of a signatured valuer subject to such conditions as may be prescribed. ठीक है गाइस, और उसके बाद अब हम डिस्कस करेंगे एडवांटेजेस क्या है राइट इशू के। सबसे पहला है द कंट्रोल ऑफ द कंपनी इज रिटेन्ड इन द हैंड ऑफ द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स, कि कंट्रोल उन्हीं के हाथ में रहता है। द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स डजंट सफर ऑन अकाउंट ऑफ डिल्यूशन इज द वैल्यू ऑफ देयर होल्डिंग इफ फ्रेश शेयर्स आर ऑफर टू देम, अगर फ्रेश शेयर्स उनको ऑफर किए जा रहे हैं, मार्केट में ऑफर किए जा रहे हैं कंपनी द्वारा, तो उनका हिस्सा ना किसी रूप में कम हो पाए, इसलिए पहले उनको दिया जाता ऑफर। The expenses to be incurred if shares are offered to general public, ठीक है, are avoided. तो अगर general public को issue करेंगे वो share, तो खर्चा भी तो बढ़ेगा ना, तो इसलिए अपने existing shareholders को ही offer किया जाता है, उससे खर्चा भी नहीं होता ज़्यादा। Image of the company is battered when right issues are made from time to time and existing holders remain satisfied. वो satisfied रहते हैं कि उनका company में stake उतना ही बरकरार है और उन कंपनी की सिचुएशन भी बेटर होती जाती है। इट इज मोर सर्टेनिटी ऑफ गेटिंग कैपिटल व्हेन इशू फ्रेश इशू शेयर इज मेड टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर इंस्टेड ऑफ जनरल पब्लिक, अपने शेयर होल्डर्स को ही कैपिटल मंगवाने से भी अब कंफर्म्ड होता है कि ये पैसा आएगा ही आएगा। ठीक है, डायरेक्टर्स कैन नॉट मिस यूज द अपॉर्चुनिटी ऑफ इशूइंग न्यू शेयर्स टू देयर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स एट ए लोअर रेट एंड एट द सेम टाइम रिटेनिंग more control in their hands when right shares issues are issued, because in right issue shares are offered proportionally to the existing shareholder according to the existing holding. ठीक है जी, जितनी existing holding है उसी के proportion पे ही जाता है ये सारा हिस्सा ना। ठीक है, तो इसलिए directors भी खुश रहते हैं कि चलो उन्हीं के हाथ में control जा रहा है, control उनके बाहर से नहीं जाएगा, ठीक है, किसी और के पास नहीं चला जाएगा।
अब हम आगे बात करेंगे वैल्यूएशन ऑफ राइट. यूजली अ कंपनी ऑफर राइट इश्यूज एट ए प्राइस विच इज लोअर देन द मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर्स सो दैट एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर मे गेट मॉनेटरी बेनिफिट्स ऑफ बींग एसोसिएटेड विद द कंपनी फॉर अ लॉन्ग टाइम. एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हु हैव बीन ऑफर्ड राइट शेयर्स एंड डोंट वॉन्ट टू परचेज दीज ऑफर्ड शेयर्स मे रिनाउंस देयर राइट शेयर्स इन फेवर ऑफ सम अदर पर्सन विद इन द स्पेसिफाइड पीरियड. इन सच अ केस द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स कैन मेक ए प्रॉफिट बाय सेलिंग हिज राइट टू सच अदर पर्सन बिकॉज जनरली द राइट शेयर्स आर ऑफर्ड टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर एट ए प्राइस लोअर देन द मार्केट प्राइस ऑफ शेयर्स. राइट हो द राइट टू परचेज मोर शेयर इज वैल्यूएबल इफ मार्केट प्राइस ऑफ शेयर इज मोर देन द इशू प्राइस. सो एन एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर मे सेल हिज राइट और विदाउट सेलिंग हिज शेयर होल्डिंग. ठीक है जी. तो उसके बाद हम आगे बात करेंगे द प्राइस ऑफ राइट इशू मे देयरफॉर बी इधर या तो कम राइट बोलते हैं उसको या एक्स राइट प्राइस बोलते हैं. तो कम राइट प्राइस क्या हुआ, इट गिव्स द परचेजर बिसाइड्स द ऑनरशिप ऑफ द शेयर्स ऑलरेडी हेल्ड द राइट टू अप्लाई फॉर न्यू शेयर्स ऑफर्ड बाय द कंपनी. वेयर एज एक्स राइट प्राइस गिव्स अ बायर या परचेजर ओनली द ऑनरशिप ऑफ द एग्जिस्टिंग शेयर हेल्ड बाय द सेलर एंड नॉट द राइट टू अप्लाई फॉर एडिशनल शेयर्स ऑफर्ड बाय द कंपनी. सो एक्स राइट प्राइस इज यूजली कोटेड ईदर आफ्टर द राइट शेयर्स हैव ऑलरेडी बीन अलॉटेड बाय द कंपनी और द टाइम टू अप्लाई फॉर राइट शेयर्स हैज एक्सपायर्ड. दिस राइट कैन बी वैल्यूड इन टर्म्स ऑफ मनी एज बिलो. कैलकुलेट द मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स विच एन एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर इज रिक्वायर्ड टू हैव इन ऑर्डर टू गेट फ्रेश शेयर्स. नंबर टू इसका है एड टू द अबव प्राइस पेड फॉर द फ्रेश शेयर्स. नाउ फाइंड आउट द एवरेज प्राइस ऑफ एग्जिस्टिंग शेयर्स एंड फ्रेश शेयर्स. द एवरेज प्राइस ऑफ द शेयर शुड बी डिडक्टेड फ्रॉम द मार्केट प्राइस और जो डिफरेंस होगा दस एसरटेन्ड इज द वैल्यू ऑफ राइट. ठीक है जी. सो द वैल्यू ऑफ राइट कैन ऑल्सो बी कैलकुलेटेड बाय अप्लाइंग द फॉलोइंग फॉर्मूला आर इज इक्वल टू एम माइनस एस अपॉन एन प्लस वन. तो आर तो आप समझ ही गए हो, राइट इशू एम क्या कम राइट मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर्स और एस क्या सब्सक्रिप्शन प्राइस और इशू प्राइस फॉर अ न्यू शेयर और एन नेचुरली द नंबर ऑफ ओल्ड शेयर्स रिक्वायर्ड टू परचेज वन राइट शेयर. राइट हो. चले अब हम आगे इसको डिस्कस करेंगे बोनस शेयर्स क्या होते हैं. बोनस शेयर्स और कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट इसका क्या मतलब है. When a company wants to mobilize any portion of its accumulated profit, the company may issue bonus free shares to its shareholders. Issue of bonus shares means issue of shares without any payment from its existing shareholders. Therefore, issue of bonus shares amounts to payment of dividend in kind, that is in form of shares issued without any cash payment from the accumulated reserves of the company. तो कंपनी कैश में बोनस देने की बजाय उनको कैपिटलाइज कर रही है उस प्रॉफिट को शेयर्स इशू करके. ठीक है जी. तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं. बाय इशूइंग बोनस शेयर्स द कंपनी इज एबल टू अलाउ द पॉलिसी ऑफ रिटेंशन ऑफ प्रॉफिट्स इन द बिजनेस. अब बोनस इशू मे बी मेड आउट ऑफ द रेवेन्यू और कैपिटल प्रॉफिट अवेलेबल विद द कंपनी. बोनस पे टू शेयर होल्डर्स दस कैन ईदर कैश बोनस और कैपिटल बोनस. अ कंपनी गिव्स कैश बोनस व्हेन इट हैज लार्ज रिजर्व्स एंड सफिशिएंट कैश टू पे. ऑन द अदर हैंड कैपिटल बोनस इज पेड व्हेन द कंपनी वांट्स टू शेयर द एक्यूमुलेटेड रिजर्व्स एंड शेयर होल्डर्स बट इट इज नॉट इन ए पोजिशन टू पे बोनस बट इज इट एडवर्सली अफेक्ट द वर्किंग कैपिटल ऑफ द कंपनी. कैश जाने से तो वर्किंग कैपिटल पर फर्क आएगा ही ना. तो कैपिटल बोनस इज गिवन बाय मेकिंग पार्टली पेड शेयर्स एंड फुली पेड विदाउट गेटिंग कैश फ्रॉम शेयर होल्डर्स और इट इज गिवन बाय द इशू ऑफ फ्री पेड बोनस शेयर्स नोन एज बोनस शेयर्स. फुली पेड शेयर को ही फिर हम बोनस शेयर बोलेंगे. दस कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट मे बी डन इन दो टू वेज, दो तरीके से हो सकती है. पहला बाय मेकिंग पार्टली पेड शेयर्स एज फुली पेड और दूसरा बाय इशूइंग फुली इशूड पेड बोनस शेयर्स एज फुली पेड. एंड पार्टली पेड बोनस शेयर्स कैन नॉट बी इश्यूज.
तो इसमें पार्टली पेड शेयर्स इशू हो ही नहीं सकते, उनको पहले फुली पेड करना पड़ेगा आपको। उसके बाद तीसरा कौन सा तरीका है, राइट ऑफ बोनस शेयर्स कैन नॉट बी रियूनिकेटेड। ठीक है जी, कंडीशंस फॉर इशू ऑफ बोनस शेयर्स, द बोनस शेयर इज नॉट मेड अनलेस द पार्टली पेड शेयर्स इफ आर मेड फुली पेड अप, द कंपनी हैज नॉट डिल्यूटेड एनी पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट और प्रिंसिपल इन रिस्पेक्ट ऑफ द फिक्स डिपॉजिट एंड इंटरेस्ट ऑन एग्जिस्टिंग डिबेंचर्स और प्रिंसिपल इन रिडम्पशन, द कंपनी हैज नॉट डिफॉल्टेड इन रिस्पेक्ट ऑफ पेमेंट ऑफ स्टैचुरी ड्यूज टू एम्प्लॉयज ऑफ द एम्प्लॉयज। ठीक है जी, और अ कंपनी विच अनाउंसेज इट्स बोनस शेयर्स आफ्टर द अप्रूवल ऑफ बोर्ड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के से अप्रूवल पे ही इशू हो पाएंगे। और वो कौन से सर्कमस्टांसिस हैं जब बोनस शेयर्स इशू हो सकते हैं, व्हेन कंपनी हैज एक्यूमुलेटेड लार्ज रिजर्व्स, उनके पास बहुत ज़्यादा प्रॉफिट या कैश अवेलेबल हो चुका है, एंड कैश अवेलेबल हो चुका है, मतलब कैश तो अवेलेबल है पर वो बांटना नहीं चाहते, पर प्रॉफिट बहुत ज़्यादा अवेलेबल है उनके पास। ठीक है, लार्ज रिजर्व्स का मतलब एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं, पर वो कैश देना नहीं चाहते कैश के फॉर्म में, इसलिए वो इशू कर रहे हैं। दूसरा, वेन कंपनी इज नॉट इन अ पोजिशन टू गिव कैश बोनस, वो कैश बोनस की देने की हालत में नहीं है, क्योंकि जहाँ तो उनको ग्रोथ के प्रॉस्पेक्टस नज़र आ रही है ज़्यादा, या वो वर्किंग कैपिटल कम नहीं करना चाहते। ठीक है जी, और वेन द वैल्यू ऑफ फिक्स्ड एसेट फार एक्सीड्स द अमाउंट ऑफ द कैपिटल, और वेन हायर रेट ऑफ डिविडेंड इज नॉट एडवाइजेबल, वेन देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन मार्केट वैल्यू एंड पेड अप वैल्यू ऑफ द शेयर ऑफ द कंपनी। ठीक है जी, तो अब हम आगे बात करते हैं वो कौन सी प्रोविजंस है कंपनीज एक्ट की रिगार्डिंग की बोनस ऑफ शेयर्स ऑफ इशू ऑफ बोनस शेयर्स। तो सेक्शन 52 ऑफ द कंपनी एक्ट 2013, द सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व मे बी अप्लाइड इन पेइंग अप अनपेड इशू शेयर ऑफ द कंपनी टू बी इशू टू द मेंबर्स ऑफ द कंपनी एज फुली पेड बोनस शेयर्स। सो उसके बाद है द सेक्शन 55 प्रोवाइड्स दैट कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व मे बी अप्लाइड बाय द कंपनी इन पेइंग अप अन इशूड शेयर्स ऑफ द कंपनी टू बी इशू टू द मेंबर्स ऑफ द कंपनी एज फुली पेड बोनस शेयर्स। अंडर सेक्शन 63 ऑफ द कंपनीज एक्ट, अ कंपनी में इशू फुली पेड बोनस शेयर्स टू इट्स मेंबर्स इन एनी मेंबर आउट ऑफ, जहां तो अपने फ्री रिजर्व से, दूसरा सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट से, तीसरा कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट से, और फिर प्रोवाइडेड दैट नो इशू ऑफ बोनस शेयर शैल बी मेड बाय कैपिटलाइजिंग रिजर्व्स क्रिएटेड बाय रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स। ठीक है जी, और उसके बाद सेबी की क्या गाइडलाइंस हैं इशू करने की बोनस शेयर्स को, तो द बोनस इशू इज मेड आउट ऑफ फ्री रिजर्व्स, द रिजर्व्स क्रिएटेड बाय रिवैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट्स, द डिक्लेरेशन ऑफ बोनस शेयर्स इन लियू ऑफ डिविडेंड इज नॉट मेड, और उसके बाद द बोनस इशू इज नॉट मेड अनलेस द पार्टली पेड शेयर्स इफ एनी आर मेड फुली पेड अप, द कंपनी हैड has not diluted in payment of interest principal in respect of fixed deposit and interest on existing debentures. ये बिल्कुल वही provisions हैं जो company act में लिखी हुई हैं। ठीक है, so company has not diluted in paying out statutory dues to its employees. There should be a provision in article of association of the companies for capitalization of reserve. Consequent of the issue of bonus shares is subscribed and paid up capital exceeding the authorized share capital, a resolution shall be passed by company at its general body meeting for increase in the authorized capital. Aur uske baad the company shall get a resolution passed to by its general body meeting for bonus share issue and right of dividend to be declared. Aur last point hai iska, no issue of shares bonus shares shall be made which will dilute the value of right of holders of debentures convertible or fully or partly. और free reserves कौन से हैं जो use किए जा सकते हैं issue of bonus share के लिए, surplus, general reserve, dividend equalization reserve, capital reserve, balance in the debenture redemption reserve, capital redemption reserve और security premium reserve, इन सबको आप use कर सकते हो bonus shares issue करने के लिए, but reserves not free reserves not available for issue of bonus shares. वो कौन से हैं, capital reserve arising due to revaluation of assets, security premium reserve arising on issue of shares arising on amalgamation or takeover, investment allowance reserve
डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व बिफोर एक्सपायरी ऑफ 4 ईयर ऑफ क्रिएशन. तो ये रिजर्व हैं जो इनको यूटिलाइज नहीं किया जा सकता शेयर्स इशू करने के लिए. चौथा इसका है बैलेंस इन डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट बिफोर रिडम्पशन टेक प्लेस. फिफ्थ सरप्लस अराइजिंग फ्रॉम द चेंज इन द मेथड ऑफ चार्जिंग डेप्रिसिएशन. और गाइस अब हम बात करेंगे कि एडवांटेजेस क्या हैं इशू ऑफ बोनस शेयर्स के. इट प्रोवाइड इम्प्रूव्स द गुडविल एंड क्रेडिट वर्दीनेस ऑफ द कंपनी. इट फैसिलिटेट द कंपनी रिगार्डिंग मेंटेनिंग द सेम रेट ऑफ डिविडेंड विद स्पेंडिंग लिक्विडिटी विदाउट स्पेंडिंग लिक्विडिटी. सो नो रिक्वायरमेंट ऑफ कैश रिगार्डिंग पेमेंट मेड टू द इक्विटी शेयर होल्डर एज एक्यूमुलेटेड रिजर्व्स कैन बी यूज फॉर द परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स और अदर टेक्नोलॉजीज. ठीक है जी. शेयर होल्डर्स आर ऑल्सो रिसीविंग मोर अमाउंट ऑफ डिविडेंड इन फ्यूचर ऑल दो द अमाउंट पेड ऑन डिविडेंड आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम टैक्स बट इन केस ऑफ सेल ऑफ इक्विटी शेयर सच अमाउंट इज टैक्सेबल एज लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन द टैक्स रेट इज लोअर एज कंपेयर टू अदर नॉर्मल टैक्स रेट्स. ठीक है जी. चलो अब हम आगे डिस्कस करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं बोनस शेयर्स को इशू करने के. इंक्रीज इन द शेयर कैपिटल डजंट मीन इंक्रीज इन द अमाउंट ऑफ प्रॉफिट दाओ द रेट ऑफ डिविडेंड आल्सो इंक्रीजेज आल्सो डिक्रीजेज व्हेन बोनस इज पेड बाय द कंपनी फ्रॉम द फ्री रिजर्व्स. मोर शेयर्स गिवन बाय द कंपनी इन लियो बोनस शेयर्स इट बेसिकली डिक्रीजेज द मार्केट प्राइस ऑफ शेयर्स ड्यू टू मोर सप्लाई ऑफ शेयर्स इन द मार्केट. और समटाइम इट ऑल्सो इंक्रीजेज द अपॉर्चुनिटीज रिगार्डिंग द स्पेकुलेशन एज फार एज प्राइस ऑफ शेयर्स इज कंसर्न्ड. तो इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या रहेगा मैं आपको करवा रहा हूँ अभी एक मिनट. तो इसकी जर्नल एंट्रीज हैं वो ये रही जर्नल एंट्रीज. गाइज इसकी जर्नल एंट्रीज बहुत सिंपल हैं थोड़ा बस रिजर्व्स को ही यूज़ करना है इसको अंडरस्टैंड करिए. अकाउंटिंग ट्रीटमेंट सो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में है इफ़ द बोनस इज यूटिलाइज बाई मेकिंग एग्जिस्टिंग पार्टली पेड शेयर्स फुली पेड शेयर्स इन एंट्रीज विल बी एज फॉलो सरप्लस अकाउंट डेबिटेड या जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिटेड और कैपिटल प्रॉफिट अकाउंट डेबिटेड टू बोनस टू शेयर होल्डर्स और जितना उनको बोनस ट्रांसफर करना है. और दूसरी एंट्री में क्या हो जाएगा शेयर फाइनल कॉल अकाउंट डेबिटेड टू शेयर कैपिटल अकाउंट बींग फाइनल कॉल बिकम्स ड्यू. ठीक है जब उसको यूटिलाइज करें फाइनल कॉल के लिए ना तो फाइनल कॉल फिर ड्यू कर देंगे. उसके बाद क्या आएगा बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिटेड टू शेयर्स फाइनल कॉल आ जाएगा बींग बोनस शेयर्स यूटिलाइज्ड बोनस टू शेयर होल्डर्स यूटिलाइज टू मेक अ फाइनल कॉल पेड अप. ठीक है जी. और बी इफ पेमेंट ऑफ बोनस इज मेड बाई इशूंग फ्री फुली पेड बोनस शेयर्स द फॉलोइंग जर्नल एंट्रीज विल बी रिकॉर्डेड. पहला सरप्लस अकाउंट को डेबिट करेंगे और जर्नल रिजर्व को कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व को या कोई और रिजर्व जो इसके लिए स्पेसिफाइड किया गया है अलग से रखा गया है टू बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट सो क्रेडिट कर देंगे ना इसको. ठीक है. और उसके बाद बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिटेड टू शेयर कैपिटल टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व इफ एनी सो बींग इशू ऑफ बोनस शेयर्स ये आ गया इसका. ठीक है जी. अब हम एक छोटा सा डिफरेंस इसका डिस्कस करेंगे इंटरेस्टिंग है वो है डिफरेंस बिटवीन बोनस शेयर्स एंड राइट इशूज. तो गाइज इसमें सबसे पहले बोनस शेयर्स इस तरफ लिखा हुआ है इस तरफ राइट इशू है. बोनस शेयर्स फ्री ऑफ कॉस्ट हैं और राइट इशू टू पे. बोनस शेयर्स है नो ऑप्शन बट टू गेट बोनस शेयर्स और इधर राइट इशू में शेयर होल्डर हैज द ऑप्शन टू रिजेक्ट और एक्सेप्ट. यहाँ तो इनको वो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा ना बट बोनस शेयर के केस में वो क्या है उनके पास एक्सेप्ट करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है और इधर ऑप्शन है जहाँ वो रिजेक्ट भी कर सकते हैं राइट शेयर में. ठीक है. और एक्सेप्ट भी कर सकते हैं. तीसरा बोनस शेयर्स आर ऑलवेज फुली पेड अप और राइट इशूज कैन बी फुली और पार्टली पेड अप. ठीक है. बोनस शेयर्स आर इशूड अकॉर्डिंग टू प्रोविजन ऑफ द आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन एंड राइट इशू इज रेगुलेटेड बाय द सेक्शन 62 ऑफ द कंपनीज एक्ट. नो कैश इज रिसीव्ड बाय कंपनी सो नो चेंज इन वर्किंग कैपिटल. राइट इशू इंक्रीजेज द वर्किंग कैपिटल एट इज इशूड फॉर कैश. और उसके बाद नो रिक्वायरमेंट ऑफ मिनिमम सब्सक्रिप्शन इशू ऑफ राइट शेयर्स इज सब्जेक्ट टू मिनिमम सब्सक्रिप्शन और देयर इज ए सेपरेट प्राइस फॉर इशू ऑफ बोनस शेयर्स एट विच द बोनस शेयर्स कैन बी सोल्ड द राइट कैन बी ट्रांसफर टू अनदर पर्सन फॉर अ प्राइस. तो गाइज ये इसकी जर्नल एंट्री आ गई. ठीक है जी. अभी मैं आपको इसकी ना एक बार राइट इशू का मैंने कोई जर्नल एंट्रीज आपको नहीं बताई वो मैं आपको बताना चाहता हूँ एक मिनट ये बुक से ही आपको बताता हूँ इसकी फर्स्ट इलस्ट्रेशन उसका
अलग से कोई एंट्रीज नहीं होती, उसके हमें क्या करने पड़ते हैं, सिर्फ राइट वही निकालने पड़ेंगे, राइट उसकी वैल्यूज ही निकालनी होती हैं, ठीक है, राइट इशू और कम इशू के हिसाब से जो मैंने आपको कराया है। जर्नल एंट्रीज वही रहेंगी राइट इशू की, ठीक है, जो हम ऑर्डरी एंट्रीज करते हैं, ठीक है गाइस। ओके जी, तो इसी के साथ ये टॉपिक और ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना कोर्स कंप्लीट करते रहिए। ओके जी, डन।